भाई आज कौन सी ब्रांड पिला दिया यार। सब गोल गोल घूम रहा है, मुझे तो सब दो दो दिख रहा है यार। सच सच बोल, तूने कुछ मिला है ना? जरूर कुछ मिला है, मुझे तो खुजली भी हो रही है। अबे मेरे तो खुद तोते उड़े हुए हैं। इधर चला मैं उधर चला, आज तो कोई नहीं बचेगा। पापी पेट के लिए क्या कुछ नहीं करना पड़ता। हाँ भाई लोग, ठंड आ गई है, मैंने तो पहन लिया, अपना भी कुछ जुगाड़ कर लो तुम लोग। आज पड़ोस वाली नहीं आई, आखिर कब तक इंतजार करना पड़ेगा। चबाते चबाते तो मेरे नाखून भी खत्म हो गए। कुछ देर और इंतजार करता हूँ यार, जल्दी से आजा मेरे सपनों की रानी।